कुछ 7 लाख रुपया कमाया 5 साल च। हाँ जी माशाअल्लाह। इंशाअल्लाह ताला तजर्बा ज्यादा ही हो गया है क्योंकि डॉक्टरों को क्यों बुलाए ने ना। हाँ जी कई रिजेक्ट हो गए डॉक्टर भी ठीक है, आपे दवाई दी है जानवर ठीक हो गया माशाअल्लाह। हाँ जी सियाल दे विच आंदा खर्चा इन्हां दा स्टाला ते तूड़ी के पाई दा जी। अच्छा हाँ जी ओहदा काला खर्चा अपनी फसल है, अपनी पैली है, अपनी विरासत है। अच्छा हाँ जी ते गर्मियां च खुले रहंदे ने, खुले कोई खर्चा नहीं इन्हां दा। हाँ जी सही हो गया सियाल च खर्चा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पे तमाम नाजरीन को खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही बड़े गोड फार्म पे मौजूद हैं जो कि ओपन गोड फार्म है और इनके ओनर का बामिसाल और तकरीबन 5 से 10 साल तजर्बा है। तो वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है, इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखें। तो चलें इनके ओनर से प्रॉपर बातचीत का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा की नाम है चाचू जी अपना? नाम बशीर जी। बशीर। अच्छा चाचू जी किन्नी चिर तो है तुसीं गोड फार्मिंग कर रहे हो? मैं जी 5 साल हो गए पूरे जी। 5 साल माशाअल्लाह। ते 5 साल का तजर्बा कैसा रहा? तजर्बा वादे घाटे दे फिर हुंदे ही रहिंदे ने। अच्छा ते बाकी वादा ही होया इंशाअल्लाह ताला। सही है। हाँ जी ते किन्ने जानवरां तो स्टार्ट कीता ही? मैं एक बकरी लियांदी ही ले ली छोटी जी बच्ची। अच्छा हाँ जी माशाअल्लाह। ते एक तू हुण माशाअल्लाह किन्ने ने कोल? होणगे कोई 50 तो 60 जानवर होणगे। 50 तो 60 माशाअल्लाह। इन्नी बरकत है इस काम च। हाँ जी ठीक हो गया। ते की रूटीन है तुहाडी सारे दिन दी? रूटीन इन्हां नूं सियाल दे विच पट्ठे पुट्ठे पाईदा जे, गर्मियां च बाहर ही चुकदियां। गर्मियां च नहीं पट्ठे पांदे? नहीं पांदे। अच्छा ते केड़ी नस्ल रखी है बकरियां दी? ये दोगली टाडी नस्ल रखी दी आं। अच्छा हां बड़ी नस्ल नहीं रखदे। अच्छा हाँ जी वजह की है? वड्डी नस्ल नहीं साढ़े बारे खांदी है, छोटी नस्ल जड़ी है थल्ले जमीन ते पेट भर जाती है। अच्छा हाँ जी यानी कि वो चुकदी नहीं बाहर। हाँ जी ठीक हो गया। अच्छा उस्ताद जी केड़ी नस्ल च ज़्यादा फायदा है? ये नस्ल टाड़ी की। अच्छा चाचू जी दस रहे हो टाड़ी नस्ल सही है? हाँ जी वजह की मसलन किस तरह रखना हो सही है? ओदी जरा ज्यादा केयर है ते आदी घट केयर है जरा टाड़ी दी। अच्छा हाँ जी देसी दी ज्यादा केयर करनी पैंदी है। सही हो गया। अच्छा किन्ना क खर्चा आ जांदा तुहाडा 50-60 जानवरां दे? सियाल दे विच आंदा खर्चा इन्हां दा स्टाला ते तूड़ी के पाई दा जी। अच्छा हाँ जी ओहदा काला खर्चा अपनी फसल है, अपनी पैली है, अपनी विरासत है। अच्छा हाँ जी ते गर्मियां च खुले रहंदे ने, खुले कोई खर्चा नहीं इन्हां दा। हाँ जी सही हो गया। सियाल च खर्चा करी जाना ते। अच्छा ते कोई कार फार्म वगैरह बनाया या तुसीं वैसे ही? नहीं शेड बनाया। हाँ जी सही हो गया। ते खुदा ना खास्ता कोई जानवर नुकसान तो नहीं होया? नुकसान भी होंदे रहंदे ने। अच्छा की वजह की हुंदी है नुकसान? वजह इन्हां नूं गल घोटू दी बीमारी हुंदी है। अच्छा ओहदा कोई हल नहीं है? कोई मेडिसिन या कोई घर लाने उन्हां नूं दवाई डॉक्टर को लैके या कोई घर देसी बनांदे हो? देसी भी लाने आ ते डॉक्टर दी भी लाने आ। देसी केड़ी है दसो? देसी हाँ ज्यादातर जड़ी है ना जेड़ा कोई जानवर बीमार होए जिन्होंने छोड़का लग जे कोई तेल छेल पलाहड़ी दा पिछ पलाहड़ी दा। अच्छा ओहदे नाल सही हो जांदा? हाँ जी ते गल घोटू दी की करदे हो? गल घोटू दे विच नील जैन पलांदे जी। अच्छा हाँ जी ओहदे नाल सही हो जांदा? हाँ जी ते रातों रात ठीक हो जांदा। अच्छा जी हाँ जी ते डॉक्टर बुलाने दी कोई जरूरत नहीं पैंदी? ठीक हो गया। डॉक्टर नालों इंशाअल्लाह ताला तजर्बा ज्यादा ही हो गया है क्योंकि डॉक्टरों को क्यों बुलाए ने ना। हाँ जी कई रिजेक्ट हो गए डॉक्टर भी ठीक है, आपे दवाई दी है जानवर ठीक हो गया माशाअल्लाह। हाँ जी अच्छा चाचा जी 5-10 साल हो गए तुसीं दस्सिया रखिया? 5 साल की कमाया ते की पाया की खोता दसो अपना तजर्बा। कुछ 7 लाख रुपया कमाया 5 साल च? हाँ जी माशाअल्लाह। ते नुकसान वगैरह तो नहीं होया? नुकसान भी है भाई पूरा ना अल्लाह दी ज़ात दा हुंदा जी। हाँ जी हाँ जी चल अच्छा उस्ताद जी तुसीं नाल मैं वेखना पे भेडां भी रखियां ने? भेडां जनाब नवियां लिआंदियां डेरा गाजी खान तो। डेरा गाजी खान तो? हाँ जी उत्थों क्यों लिआंदे ने की उत्थे सस्ती? नवां माल लिआंदा जे मुंदरा माल। अच्छा हाँ जी ये मुंदरा नस्ल दी की पहचान है? ये लादा नस्ल हुंदी है भाई ना इन्हां दे कन्न जेहड़े नहीं हुंदे। कन्न नहीं हुंदे? हाँ जी छोटे कन्न वाले हुंदे ने। ते एक नस्ल होर भी है कजला लेकिन ओह तुसीं क्यों नहीं खरीदी कहंदे ने? ओह भी ठीक ओह कजले भी है भाई ना सेल कर छड़े ने। अच्छा हाँ जी उन्हां दे कन्न खराब होए ने थले लग के ओह तां नहीं खरीदे? हाँ जी ठीक हो गया। ते अगर कोई नवां बंदा काम शुरू करना चाहे हाँ जी ते तुसीं अपना तजर्बे दे लिहाज नाल की मशवरा दोगे उन्हें? बड़ी मार पैंदी है भाई ने। अच्छा कैसा औखा काम है? बहुत ज्यादा मार पैंदी है। हाँ जी ठीक हो गया। इन्हां नूं चार के बेहतर रहिंदा या घर दे विच पट्ठे पा के? घर भी पट्ठे भी पाओ इन्हां नूं ते चारो भी इन्हां नूं। हां
ਜਿੰਨੀ ਸੇਵਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਨੀ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਠੇ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਫੇਰ? ਪੱਠੇ ਵੀ ਪਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਫੇਰੇ ਟੋਰੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਫੇਰ ਟੋਰੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਖਰਚਾ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਖਰਚਾ? ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਲਓ। ਲੇਕਿਨ ਔਸਤਨ ਕਿੰਨਾ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ? ਔਸਤਨ ਤੇ ਇਹੋ ਕੋਈ 2-4 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਕਰੀਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਨਾਰਮਲ। ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮਹੀਨੇ ਦੀ? ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਈ ਨੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਲੈ ਸੇਲ ਕਰੀਦਾ। ਈਦ ਤੇ? ਹਾਂਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਲੈ ਸੇਲ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਲੈ ਕਿਤੇ 10 ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੇ, ਕਿਤੇ 15 ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੇ, ਕਿਤੇ 20 ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੇ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ। ਕਿੰਨੀ ਚਿਰ 'ਚ ਇੱਕ ਲੇਲਾ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੇਲ ਕਰਨੇ ਦੇ ਕਾਬਲ ਹੁੰਦਾ? ਉਹ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। 2 ਸਾਲ ਦਾ? ਹਾਂਜੀ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਕਿੰਨੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ? ਪ੍ਰੋਫਿਟ 40,000 ਦਾ ਵੀ ਵਿਕ ਜਾਂਦਾ ਜੇ, 30,000 ਦਾ ਵੀ ਵਿਕ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ। ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੇਲ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਖਰਚਾ ਸਾਲ 2 ਸਾਲ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਆ ਜਾਂਦਾ? ਖਰਚਾ ਭਾਈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਘਰ ਦੀ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਘਰ ਦੇ ਪਾਈ ਦਾ। ਠੀਕ। ਖਾਲ ਵੰਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ? ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਐਂਡ ਤੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕੰਮ ਪ੍ਰੋਫਿਟੇਬਲ ਹੈ? ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਕੈਸਾ ਕੰਮ? ਨਵੇਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਾਰ ਦੇਗਾ। ਤਜਰਬਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਤਜਰਬਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਥੋੜੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਤੋਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਕਈ ਲੋਕ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੋਗੇ? ਇੱਕ ਤੋਂ ਰੱਖਣਾ ਸਹੀ ਹੈ ਕੰਮ? ਹਾਂ ਇੱਕ ਤੋਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਸਤਾ ਫਿਰ ਵਧਾਲੇ ਬੰਦਾ। ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ ਜਿਹੜੀ ਬੈਸਟ? ਤੇ ਟੈਡੀ ਨਸਲ ਰੱਖੀ ਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਛੀ ਨਸਲ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ? ਅੱਛੀ ਨਸਲ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੇਸੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ठीक है उस्ताद जी, बहुत मेहरबानी, तुसी अपना कीमती वक्त दिता। खुदा हाफिज़। कोई नहीं गल जनाब। तो नाजरीन, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो काइंडली वीडियो को लाइक शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसी ही मालूमाती बिज़नेस के रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। मिलेंगे किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।